समुद्र की सबसे बड़ी गलती होती है जहाज का एंकर गिरते वक्त उसके पास खड़ा होना। आपने बड़े बड़े जहाज तो देखे होंगे, लेकिन क्या कभी उसका एंकर गिरते देखा है? ये कोई मामूली लोहे की चेन नहीं होती, इसका वजन ही 50 से 60 टन तक होता है। और जब इसे समुद्र में छोड़ा जाता है तो ये इतनी रफ्तार से नीचे गिरता है कि उस पर लगी हर कड़ी खुद ब खुद आग पकड़ने जैसी आवाज करती है। दरअसल शिप एंकर को छोड़े जाने के दौरान उसमें जबरदस्त काइनेटिक एनर्जी बनती है। मतलब अगर ये किसी इंसान को छू भी जाए तो उसके शरीर की हड्डियां चूर चूर हो सकती है। यही वजह है कि जब भी एंकर को गिराया जाता है तो पूरे शिप पर अलर्ट मोड लग जाता है। क्रू मेंबर्स को सख्त हिदायत होती है कि उस वक्त कोई भी नीचे ना आए, काम न करे। सबको एक सुरक्षित दूरी पर खड़े रहना होता है, क्योंकि जरा सी लापरवाही और इंसान समंदर में दब सकता है।